से, then we see whether we can compare the given series with a known series. Suppose series un is given, can we find a known series bn so that limit un by bn is non-zero finite number? If it is so, then we can apply the comparison test here, limit form of comparison test. If it contains factorial n, constant power n, or n power constant type terms, then we try to apply the ratio test. If ratio test fails, then we try to apply Robbins test. If the nth term is integrable, monotonically decreasing terms and integrable, then we can apply Cauchy integral test. If nth term contains some power of n, for example, n pi, n power of n power of n square and so on. It contains power of n like terms, then we try to apply the Cauchy root test. And these are the main concepts. But which test you have to apply, you can get this by practice. डायरेक्ट ऐसा कोई तरीका नहीं है, है ना? इट डिपेंड्स ऑन द प्रॉब्लम कैसा, उसके हिसाब से आपको टेस्ट अप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन सबसे पहले तो आपको पॉजिटिव टर्म सीरीज है कि नेगेटिव टर्म सीरीज, आपको ये देखना पड़ेगा। इफ इट इज नॉट पॉजिटिव टर्म सीरीज, इट कंटेन्स साइन, कॉस, टेन इनवर्स एटसेट्रा लाइक टर्म्स, देन अप्लाई एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट कॉन्सेप्ट्स। इफ इट इज अल्टरनेटिंग सीरीज, देन अप्लाई द लेमनिट्ज़ रूल। If you cannot apply the Leibniz rule, then try to prove whether it is absolute convergent or not. If it is absolute convergent, then definitely series will be convergent. So these are some basic concepts you have to apply to check whether the given series is convergent or not. ठीक है? ऐसे कोई direct नहीं है कि कौन सा apply करोगे, but ये कुछ concepts हैं, points हैं जिसके according you can apply. खाली सीक्वेंस के लिए सीरीज देखो, लिमिट अगर सीक्वेंस दिया हुआ है आपको ये, yes. अगर यहाँ पर लिमिट un 0 हो गया तब तो कन्वर्जेंट सीक्वेंस हो जाएगी, लेकिन अगर सीरीज un दी हुई है, देन लिमिट n टेंड टू इनफिनिटी un इज नॉट इक्वल टू 0 देन डाइवर्जेंट, बट इक्वल टू 0 देन यू कैन नॉट से एनीथिंग। ओके ओके सर, इसको इसलिए डाइवर्जेंट टेस्ट बोलते हैं, कन्वर्जेंट टेस्ट हम नहीं बोलते इसको, दिस इज कॉल्ड द डाइवर्जेंट टेस्ट। डाइवर्जेंट है ये आप चेक कर सकते हो, कन्वर्जेंट है ये आप चेक नहीं कर सकते। So let me continue our previous lecture. In the last lecture we discussed what is the concept of limits. कुछ example लेंगे, clear हो जाएगा. Just repeat the definition. This is the definition of the limit. Z function of two variable, real value function of two variable defined from D subset of R2 to R, then an x naught y naught is any point in D. Then L is said to be limit of f at x naught y naught if for given epsilon greater than 0, there exist delta greater than 0 such that fxy minus L less than epsilon if under root of x minus x naught square plus y minus y naught square less than delta, or fxy minus L is less than epsilon if mod of x minus x naught less than delta, or mod of y minus y naught less than delta. ठीक है, तो ये आपका just definition of the convert limit of the function at a given point. Let us take some example and let us see some points, remarks you can say. The first thing is sometime if it contains x square plus y square like terms, agar function mein ye ho x square plus y square is tarah terms, then apply convert it into polar form. ठीक है, इसको polar form में convert कर दीजिए।
तो इससे क्या हो जाएगी, आर इस एक्स इक्वल टू आर कॉस थीटा। टेढ़ा कैसे जा रहा है यार, को तो एक्स इक्वल टू आर कॉस थीटा एंड वाई इक्वल टू आर साइन थीटा, देन दिस एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बिकम्स आर स्क्वायर एंड थीटा बिकम्स टेन इनवर्स वाई बाई एक्स। ठीक है, सो दिस इज सिंपल। नाउ दिस एक्स वाई टेंड्स टू जीरो, दैट मीन्स आर टेंड्स टू जीरो। अब आर टेंड्स टू जीरो कर दो, और आर टेंड्स टू जीरो करके यू कैन फाइंड द लिमिट। पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करना कभी कभी ईजी हो जाती है। एंड वन मोर थिंग, इफ लिमिट एक्स वाई टेंड्स टू ए बी, एफ एक्स वाई इज इक्वल टू एल, देन द लिमिट एक्स टेंड्स टू ए एफ एक्स बी मस्ट बी इक्वल टू लिमिट वाई टेंड्स टू बी एफ ए एक्स ए वाई इक्वल टू एल। ये होगा, कन्वर्स ट्रू नहीं है, ये डायरेक्शन ट्रू नहीं है, है ना, लेकिन ये डायरेक्शन ट्रू है। अगर ये होगा तो ये जरूर होगा, लेकिन ये होना है तो जरूरी नहीं कि ये होगा। इसी पे हम एक नॉन एग्जिस्ट, लेट सी व्हेन वी से दैट द लिमिट इज नॉट एग्जिस्ट, नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट। इफ लिमिट एक्स वाई टेंड्स टू ए बी एफ एक्स वाई इज इक्वल टू एल, एंड सपोज द लिमिट ऑफ एफ एक्स वाई एट ए बी इज इक्वल टू एल है, एंड वाई इज एनी पाथ, पाथ को या फिर फंक्शन को, सच दैट दिस y टेंड्स टू b इफ x टेंड्स टू a है, दैट इज दिस y इक्वल टू फाइव एक्स पासेस थ्रू ए बी। ठीक, वो ए बी से होकर पास हो रही है। अगर मैं ये पाथ लेता हूं, देन लिमिट x टेंड्स टू a एफ एक्स फाइव एक्स इट इज ऑल्सो इक्वल टू एल। अगर ये लिमिट l है, कोई भी पाथ आप ले लीजिए, अगर उस पाथ को मैं y के जगह में रख दूं, बट दैट y फाइव a इक्वल टू b मस्ट सेटिस्फाई, तो यू पुट द वैल्यू ऑफ y इक्वल टू फाइव एक्स, एंड इफ यू टेक x टेंड्स टू a x फाइव एक्स इक्वल टू l, x टेंड्स टू a फाइव एक्स फाइव एक्स, देन इट्स लिमिट मस्ट बी इक्वल टू l। तो इससे हमको क्या कंक्लूजन मिलता है, दैट मीन्स if there exist two paths y equal to phi 1x phi x and y equal to psi x, and where this b equal to phi a and b equal to psi a, matlab dono points over pass karna chahiye, a b se over hi pass kar raha ho, theek hai, and लिमिट एक्स टेंड्स टू ए एफ एक्स फाइव एक्स इज नॉट इक्वल टू लिमिट एक्स टेंड्स टू ए एफ एक्स साई एक्स। अगर ये दोनों इक्वल नहीं हुआ, देन लिमिट नॉट एग्जिस्ट। ये नॉन एग्जिस्टेंस, दैट मीन्स आपको कोई दो पाथ आपको ढूंढना है कि दोनों पाथ पे उसकी लिमिट क्या हो जाए, अलग अलग हो जाए, तब क्या हो जाएगी, लिमिट जो ऑफ द फंक्शन उस पॉइंट पे एग्जिस्ट नहीं है। ठीक है, ये रिमेंबर दैट दिस अप्रोच वी अप्लाई ओनली टू प्रूव द लिमिट नॉट एग्जिस्ट। अगर लिमिट एग्जिस्ट है, अगर ये प्रूव करना है, तब तो आपको एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन ही यूज करना पड़ेगा। एक एग्जाम्पल लेता हूं, हाउ कैन वी प्रूव द लिमिट एग्जिस्ट यूजिंग द एप्सिलॉन डेल्टा अप्रोच।
Okay, let us take one example. Using epsilon delta approach, so that limit x y tends to 2 1, 3x plus 4y is equal to 10. मुझे ये सॉल्व करना है. Okay, I have to solve it. चलो इसको सॉल्व करते हैं. Overlap. Okay, just 1 minute. There is some overlap. 5 आ गया भाई. Just 1 minute. There is some technical problem here. So that limit x y tends to 2 1, 3x plus 4y is equal to 10 using epsilon delta approach. ठीक है, इसको हमको शो करना है. चलिए प्रूव करते हैं. अब प्रूव क्या करना है, जिस 10 इज द लिमिट, 10 इसकी लिमिट है. ठीक है, सो लेट एप्सिलॉन ग्रेटर देन 0 बी गिवन. ओके, इफ यू सी द एप्सिलॉन डेल्टा अप्रोच, व्हाट इज द मीन. यार जब लिखता हूं तो ऐसे कैसे हो जा रहा है, समझ नहीं आ रहा है. व्हाट इज द प्रॉब्लम. Now, if you see the epsilon delta approach, then what is the epsilon delta approach? In epsilon delta approach, if limit x y tends to a b f x y is equal to L, then what we do? Suppose this is the domain, real line है, domain जो है, and this is the point a b, and suppose this is the range set. ये range है, मान लेते हैं. रेंज तो आपका रियल लाइन है. सपोज दिस इज द डोमेन एंड दिस इज द रेंज. ओके, तो ये आपका रेंज है एंड सपोज दिस इज द डोमेन एंड दिस इज एनी पॉइंट ए बी. ओके, नाउ व्हाट वी डू, सपोज इमेज ऑफ एफ एट ए बी, दिस इज एफ ए बी. सपोज रियल लाइन पे कोई वैल्यू होगी उसकी इमेज जो है. तो कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट इज दैट फॉर गिवन एप्सिलॉन ग्रेटर देन 0 Containing ये L है, मान लेते हैं. सो थोड़ी देर के लिए आई वॉन्ट टू प्रूव दैट एक्स वाई टेंस टू ए बी एफ एक्स वाई इज इक्वल टू एल. आई वॉन्ट टू प्रूव इट एंड सपोज दिस इज द एल. वॉट इज द कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट इज वी जस्ट फाइंड एन इंटरवल विथ रेडियस एप्सिलॉन. करेस्पॉन्डिंग टू दिस इंटरवल आई हैव टू फाइंड अ सर्कल विथ सेंटर ए बी एंड रेडियस ऑफ दैट सर्कल इज सपोज डेल्टा.
such that if you find the image of any point inside this circle, that image must belongs to this interval. ये होनी चाहिए. If it is so, then I say that the function is continuous at limit of the function at a b exists, and that limit is L. And if this L is equal to f a b, then I say that the function is continuous. Simple a concept है. तो ये हम prove करने जा रहे हैं. तो what we are taking, let epsilon greater than zero be given. That means we have considered an interval with radius epsilon and center 10. Now corresponding to this interval or neighborhood, interval का neighborhood मान लेते हैं. Corresponding to this epsilon neighborhood of 10, I have to find a delta neighborhood of 2, 1. ये क्या है? This is the delta neighborhood. This is the epsilon neighborhood. Okay. I have to find a delta neighborhood of 2, 1 such that the image of all points of that delta neighborhood goes to the epsilon neighborhood of 10. मुझे find करना है. ठीक? So now let us find the distance of f x y from its limit. That means f x y means 3x plus 4y minus 10. Now what we do? We just either find the circular neighborhood or find the square neighborhood. दोनों में से कोई भी ले लो, प्रूफ हो जाएगी. ठीक है? जो इजी पड़े अकॉर्डिंग टू दैट वी कैन कंसिडर. ओके. Now try to express this as x minus a and y minus b. So here x minus a means 2, so x minus 2. Y minus b means 1, so y minus 1. Now let us see 3 into 2 minus 6, 4 into 1 minus 4. So minus 6 minus 4 minus 10. Okay, it's okay. So we can write this in this form. Now this is less than or equal to by triangle inequality. 3x minus 2 plus 4y minus 1. Clear? Now, this is less than 3 delta plus 4 delta if x minus 2 is less than delta, for some delta greater than 0, and y minus 1 is less than delta. And what is this? This is 7 delta. And this is less than epsilon if delta is less than epsilon by 7. Clear? Delta is less than epsilon by 7. That means epsilon is greater than 7 times delta. So, mujhe delta mil gaya. So, this implies that for given epsilon greater than 0, there exists delta less than or equal to, believe sakte ho, delta which is less than or equal to epsilon by 7 greater than 0, such that mod of x minus 2 less than delta, mod of y minus 1 less than delta. This implies that mod of fxy, that means 3x plus 4y minus 10 is less than epsilon. So by the epsilon delta approach, so this implies that limit xy tends to 2, 1, 3x plus 4y is equal to 10. Yeah, koi doubt hai to puch sakte ho mujhe. No doubt. Okay. Sir, वो non-existence of limit का definition एक बार repeat कर दीजिए. Non-existence of limit का मतलब ये है कि अगर आपको कोई दो path इस तरह से मिल जाए कि एक path के limit कुछ और है और दूसरे path पे limit कुछ और है, अगर दोनों path पे limit, that means limit depends on path. You can say that the limit depends on path. Okay. Path taken. So, phi and psi, क्या क्या है? दो function. दो path हैं जो A B से होकर जाते हैं. दो curve हैं, path मतलब curve. ऐसे curve हैं जो A B से होकर approach कर रहे हैं. जैसे आपका point ये domain है, ये कोई point A B है. तो इस A B से approach की कोई path हो सकती है. Suppose ये y is equal to phi x एक path है और y is equal to psi x एक path है. ठीक? अगर इस पाथ से अप्रोच करेंगे लिमिट कुछ और है और इस पाथ से अप्रोच करें तो लिमिट कुछ और है. दोनों पे लिमिट कुछ अलग अलग आ रही है, दैट मींस लिमिट एग्जिस्ट नहीं है. क्योंकि लिमिट अगर एग्जिस्ट है तो पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा. ठीक है? ओके. एग्जांपल देते हैं, क्लियर हो जाएगा. एक एग्जांपल मैं लेता हूं. नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट का एक एग्जांपल लेता हूं. चलिए
ये इसको सिंपल x इक्वल टू y इक्वल टू जीरो भी लिख सकते हैं। तो ये है फंक्शन, इसका लिमिट एग्जिस्ट है कि नहीं एट जीरो के, एग्जिस्ट आर नॉट एट जीरो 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 का मुझे चेक करना है। तो लेट मी सॉल्व इट। अब यहाँ पे देखिए क्या मैं ऐसा कोई पाथ आपको मिले कि पाथ पे डिपेंड हो जाए लिमिट जो है। यहाँ पे देखिए लेट y इज इक्वल टू एम एक्स mx लेके देखते हैं तो क्या मिल रहा है, लिमिट x y टेंड्स टू जीरो जीरो f x y बिकम्स लिमिट x, क्योंकि मैंने y को mx मान लिया तो अब ये x का फंक्शन नहीं हो जाएगा, y इसमें नहीं है, x टेंड्स टू जीरो f x mx, दैट मींस लिमिट x टेंड्स टू जीरो x स्क्वायर एम एक्स बाई x पावर फोर एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर। तो व्हाट इज द लिमिट ऑफ दिस, जीरो हो जाएगा। लिमिट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। अब कोई दूसरा पाथ लेता हूं, this becomes limit x tends to 0 f x m x square। That is limit x tends to 0 x m x square। ये x square तो already है ही m x square, x power 4 m square x power 4 ये मिल गया। तो व्हाट इज द लिमिट ऑफ दिस, x power 4 तो m by 1 plus m square, m square ये मिल गया। ठीक, नाउ इफ यू चेंज द वैल्यू ऑफ m, अब इसी एक पास से आपका प्रूव हो गया कि लिमिट एग्जिस्ट नहीं है। अब m की वैल्यू अगर 1 लोगे तो 1 by 5 आ जाएगी, m के 2 लोगे तो 2 by 1 लोगे तो 1 by 2 आ जाएगी और 2 लोगे तो 1 by 5 आ जाएगी। ठीक, 2 by 5, that means the limit depends on path taken। सर यस, और ये तो केवल सेकंड केस से ही इसका प्रूफ हो जाएगा, y equals to mx square, हां there is no need of first case। हां इसी से प्रूफ हो जाएगा, मैंने ऐसा इसलिए लिया ताकि आप ये So you are not audible. Yes, sir. You are not audible, sir. Sir, the voice is not clear. I think there is some Hello? Network okay. issue at your end. Okay. Am I audible now? Yes, sir. Okay. So if the limit equal to something, कोई कांस्टेंट लिमिट आ गया, इफ यू टेक एनी पाथ देन इट डजंट मीन दैट लिमिट एग्जिस्ट, आप लिमिट एग्जिस्ट नहीं बोल पाओगे। मैं यही प्रूफ करने जा रहा था, दिखाने के लिए दो मैंने पाथ लिया कि एक पाथ में लिए हो कोई लिमिट आ गया तो यू कैन नॉट से द लिमिट एग्जिस्ट। हाँ, इस अप्रोच से आप लिमिट नॉट एग्जिस्ट प्रूफ कर सकते। जैसे अगर आपने पाथ नहीं लिया वाई इक्वल एम एक्स स्क्वायर, इफ यू टेक दिस पाथ देन लिमिट डिपेंड्स ऑन एम, एम मीन्स पाथ, फॉर डिफरेंट डिफरेंट एम यू आर गेटिंग डिफरेंट डिफरेंट पाथ, so limit of f depends on path taken, ठीक है, so this implies that limit not exist, the limit exist नहीं है, ठीक है। एक और example लेता हूँ, देखिए सर, हाँ सर, यहाँ जो प्रूफ करने के लिए पाथ ले रहे हैं तो यहाँ पर सर किसी भी कर्व की इक्वेशन ले सकते हैं, हाँ कुछ भी ले सकते, लेकिन वो जीरो जिस पॉइंट पे लिमिट प्रूफ करना है उस पॉइंट से होकर जाना चाहिए। yes कर रहा है या नहीं। हाँ,
तो बेस्ट तरीका होता है m टेप का ले लो, y इक्वल mx स्क्वायर, mx क्यू, mx, mx फोर, इस तरीके से m x माइनस mx, डिपेंड्स ऑन द फंक्शन, फंक्शन जिस तरह से उसको लेना पड़ेगा। तो बेस्ट तरीका होता है mx, mx स्क्वायर, mx को इस तरीके से, तो फिर m पे डिपेंडेंट लिमिट आ जाएगी अगर लिमिट अंदर नॉट एग्जिस्ट होगा तो। यस सर। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल और ले रहा हूं, f x y इक्वल टू x प्लस अंडर रूट y बाय x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर इफ x y इज नॉट इक्वल टू 0 0 एंड 0 इफ x y इक्वल टू 0 0। इसको फाइंड लिमिट, टेस्ट लिमिट एट 0 0 0 0 पे इसकी लिमिट एग्जिस्ट है कि नहीं है प्रूव करना है ना, एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट। इसको हम सॉल्व करते हैं। चलिए शुरू में हम लिखते हैं y को mx लेके देखते हैं, mx स्क्वायर लेते हैं क्योंकि x है, mx स्क्वायर लूंगा तो रूट x, यहाँ पे रूट x स्क्वायर मीन्स x हो जाएगा। x प्लस x अंडर रूट m बाय x स्क्वायर प्लस m स्क्वायर x पावर 4। व्हाट इज द लिमिट ऑफ दिस? इनफिनिटी। 1 प्लस रूट m अपॉन x प्लस m स्क्वायर x। इनफिनिटी हो जाएगी, x कैंसिल होगा, फिर इनफिनिटी सर। इनफिनिटी आ जाएगा सर, अंडर रूट m। देखिए लिमिट हमेशा फाइनाइट होती है, इनफिनिटी को हम लिमिट नहीं मानते हैं ना, तो लिमिट नॉट एग्जिस्ट। सर अगर एक में लिमिट नॉट एग्जिस्ट आ गया तो फिर दूसरा फंक्शन बनाने की जरूरत नहीं है ना? कुछ करने की जरूरत नहीं है, कुछ इसमें अगर पोलर फॉर्म अप्लाई करो तो क्या हो जाएगा? देखिए x इक्वल टू अगर मैं r cos थीटा, y इक्वल टू मैं r sin थीटा लेता हूं और r टेंड्स टू 0 करूंगा तो क्या हो जाएगा? तो लिमिट r टेंड्स टू 0 f x r cos थीटा r sin थीटा। r cos थीटा अंडर रूट r अंडर रूट sin थीटा फिर भी सर इनफिनिटी तो इनफिनिटी आएगा है ना, तो भी इनफिनिटी आ रही है। क्लियर हो गया? पोलर फॉर्म नीचे में r रूट आ रहा जाएगा है ना, पोलर फॉर्म में भी ये इनफिनिटी ही होगा। अब एक और केस लेते हैं, देखिए एक पोलर फॉर्म टाइप का ही एग्जांपल लेता हूं मैं। सर हमको ऐसे कितने डिफरेंट पाथ के लिए चेक करना होगा? अगर लिमिट एग्जिस्ट है तो एप्सिलॉन डेल्टा ही करना पड़ेगा, और नॉट एग्जिस्ट करे तो फिर आपको पाथ ढूंढना पड़ेगा, वो आपको प्रैक्टिस आएगी। टू पाथ्स मिनिमम नो, डिपेंड करता है ना, हो सकता है आप एक ही दो पाथ से आपको निकल जाए, एक ही पाथ से निकल जाए, जैसे y को mx के लिए तो उसी से निकल जाएगा। यस सर, ओके सर। यस सर, यस सर। अगर लिमिट है ये प्रूव करना है तो फिर एप्सिलॉन डेल्टा अप्रोच ही है, पाथ तो क्यों नॉट एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट के लिए यूज करते हैं। अब यहां हियर वी हैव टू प्रूव दैट लिमिट ऑफ दिस इक्वल टू 0। ठीक है, सो टू प्रूव द लिमिट ऑफ दिस इक्वल टू 0, सो लेट एप्सिलॉन ग्रेटर देन 0 बी गिवन। प्रूव करने के लिए केवल एप्सिलॉन डेल्टा अप्रोच, रिमेंबर दिस। नाउ फाइंड एफ एक्स वाई माइनस एल, fxy means xy x square minus y square by x square plus y square minus 0। ठीक, अब मैं इसको, अब यहां जहां पे x square plus y square हो बेटर टू टेक पोलर फॉर्म, तो हम पोलर फॉर्म ले लीजिए। सिर्फ सॉल्व करने में इजी हो जाती है,
दिस इज आर स्क्वायर कॉस थीटा साइन थीटा आर स्क्वायर एक्स सॉरी कॉस स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा बाय आर स्क्वायर माइनस जीरो जीरो को तो छोड़िए है ना. Now what is this? This is r square cancel हो जाएगा ये और ये ठीक. तो बच्चा cos theta sin theta और यहाँ पे yes, sir. तो r square cos theta sin theta और cos square theta माना sin square theta equal to क्या होगा cos 2 theta cos 2 theta cos 2 theta cos 2 theta होगा. यहाँ पर आप क्या कर लो cos theta sin theta भी sir sin 2 theta sin 2 theta by 2 हो जाएगा sir. So this is less than r equal to 1 by 4 r square. ये हो गया. फिर r square फिर क्या है आप चाहो तो x square plus y square replace कर सकते हो. तो जो आपने मॉड एफ एक्स वाई माइनस एल आपने लिया था दैट इज लेस देन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बाई फोर एंड दिस इज लेस देन टू डेल्टा स्क्वायर बाई फोर इफ दिस एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर अंडर रूट इज लेस देन डेल्टा डेल्टा स्क्वायर को ठीक है. अगर आप एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज अंडर रूट स्क्वायर सॉरी ठीक है वही ले लीजिए पोलर फॉर्म वही ले लीजिए. चलिए दो तरीके यहाँ पे देखिए अलग अलग आंसर आ जाएगा. अगर आप ये लेते हो कि x माइनस जीरो इज लेस देन डेल्टा और y माइनस जीरो इज लेस देन डेल्टा ये लोगे तो डेल्टा स्क्वायर प्लस डेल्टा स्क्वायर टू डेल्टा स्क्वायर हो जाएगा. लेकिन अगर आप इसका सर्कुलर वाला फॉर्म लोगे x माइनस जीरो स्क्वायर प्लस y माइनस जीरो स्क्वायर इज लेस देन डेल्टा अगर इसको इस तरह से लोगे तो फिर क्या हो जाएगी लेस देन जस्ट डेल्टा स्क्वायर हो जाएगा ठीक है. आप पे डिपेंड करता है आपने क्या लिया. थोड़ी देर के मैंने इसको ले लिया मान लेते हैं ये वाले को तो ये जस्ट डेल्टा स्क्वायर हो जाएगी ठीक. चलो मैं इसी को ले लेता हूं क्लियर. यस सर. क्योंकि हमारे पास दो दो नेबर है सर्कुलर नेबर भी हो सकता है स्क्वायर नेबर में स्क्वायर भी हो सकता है ना. तो x माइनस जीरो स्क्वायर प्लस y माइनस जीरो स्क्वायर दैट इज x स्क्वायर प्लस y लेस देन डेल्टा ले लिया ठीक. तो डेल्टा स्क्वायर बाय 4 एंड दिस डेल्टा स्क्वायर बाय 4 इज लेस देन एप्सिलॉन इफ this delta square by 4 is less than or equal to epsilon. अगर less than ही ले लेता हूँ थोड़ी देर के लिए अगर मैं इसको just strictly less than epsilon ले लिया that means or delta square is less than 4 epsilon or delta is less than under root 4 epsilon. तो ये आपको relation मिल गया clear. So thus for given epsilon greater than 0 there exists delta which is less than under root of 4 epsilon greater than 0 such that under root of x minus 0 square plus y minus 0 square less than delta implies that given function fxy minus 0 is less than epsilon. कुल मिला के हमको ये less than epsilon करना है fxy minus l को less than epsilon यस सर. ये जो ऊपर वाले पेज का लास्ट स्टेप वो वाला पार्ट एक बार फिर से बता दीजिए. ओके कौन सा वाला पार्ट ये वाला. यस सर यहाँ मतलब ऊपर वाले पेज के लास्ट वाले जो लाइन है वहां से. हाँ देखिए एक्चुअली हमारा कॉन्सेप्ट क्या है देखिए हमको प्रूव यू करना है कि एफ एक्स वाई माइनस एल इसको लेस देन एप्सिलॉन हमको लाना है. तो हम देखिए क्या करेंगे तो एप्सिलॉन आए और कंडीशन ये भी देखना है कि ये पूरा डिफरेंस है डिफरेंस को वी ट्राई टू एक्सप्रेस आइदर इन द फॉर्म ऑफ एक्स माइनस ए एंड वाई माइनस बी और इन द फॉर्म ऑफ एक्स माइनस ए स्क्वायर प्लस वाई माइनस बी स्क्वायर इस फॉर्मेट में हमको एक्सप्रेस करना है. यहाँ पर a और b जीरो है इसलिए मॉड x मॉड y या फिर x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर इस फॉर्मेट में लाना है. तो ऑलरेडी x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर फॉर्मेट में ही है ठीक है. नाउ इफ इट इज इन दिस फॉर्म देन
we apply either circular neighborhood concept or square neighborhood concept. जहाँ पर x square plus y square होते हैं वहाँ पर circular neighborhood ले लो, easy पड़ती है. तो मैंने यहाँ पर x square plus y square less than delta लिया. If x square plus y square is less than delta, then this r square by 4 will be less than delta square by 4 हो जाएगा. अब मुझे इसको less than epsilon करना है. ये less than epsilon कब होगी? This is less than epsilon if delta is less than under root of 4 epsilon. तो फॉर गिवन एप्सिलॉन आई कैन फाइंड सच डेल्टा. कोई भी एप्सिलॉन ले लीजिए, एक डेल्टा ऐसा लो जो रूट फोर एप्सिलॉन से छोटा हो, दैट डेल्टा विल सैटिस्फाई दिस कंडीशन. डेफिनेशन ऑफ द लिमिट को सैटिस्फाई करेगी. ठीक है, अब इस डेल्टा स्क्वायर बाय 4 लेस देन एप्सिलॉन कर लो. अब इससे हम निकाल लीजिए व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन डेल्टा एंड एप्सिलॉन. वी गेट दिस रिलेशन, ये रिलेशन आपको मिल गया. ठीक, सो फॉर गिवन एप्सिलॉन ग्रेटर देन 0 आई कैन फाइंड अ डेल्टा व्हिच इज लेस देन अंडर रूट ऑफ एप्सिलॉन greater than 0 such that x minus 0 square plus y minus 0 square under root is less than epsilon delta implies fxy minus 0 is less than epsilon. ये condition true होगी. So that's why limit of fxy at 0, 0 is 0. ये limit true होगी. ये है epsilon. Sir, yeah? Sir, it complex to show that by this method that limit doesn't exist for any function. By this epsilon delta method. Epsilon delta method से disprove करना अगर लिमिट दिया हुआ है तो लिमिट है कि नहीं आप ये बताओ. सो गुड. अच्छा, ओके सर. If the limit is given, when any number is given, then you can check that number is limit or not. Okay, sir. Epsilon delta से आप disprove भी कर सकते हो, जैसे disprove करने थोड़ा complicated हो जाए, जैसे हमने ये पहला example लिया था. Limit x y tends to 2, 1, 3x plus 4y, ये 10 हो रहा था. मान लेते इसको हम not 11 हमको ये prove करना है थोड़ी देर के लिए. तो आप देखिए, अगर मैं एफ एक्स वाई थ्री एक्स प्लस फोर वाई माइनस इलेवन, थ्री एक्स माइनस टू प्लस फोर वाई माइनस वन, माइनस वन हो गया, माइनस वन. दिस इज लेस देन इक्वल टू थ्री मॉड एक्स माइनस टू प्लस फोर मॉड वाई माइनस वन प्लस वन. ठीक, इनइक्वालिटी से दिस लेस देन थ्री डेल्टा प्लस फोर डेल्टा प्लस वन लेस देन सेवन डेल्टा प्लस वन इक्वल टू, चलिए इक्वल टू सेवन डेल्टा प्लस वन. तो व्हाट वी आर गेटिंग, वी आर गेटिंग दिस डिफरेंस इज लेस देन सेवन डेल्टा प्लस वन, ये तो प्लस वन है. एंड दिस कैन नॉट बी लेस देन एप्सिलॉन फॉर ऑल एप्सिलॉन लेस देन वन. चाहे कोई भी एप्सिलॉन ले लीजिए जो वन से लेस है, ये तो वन. यस सर, इस तरह से डिस्प्रूव भी आप कर सकते हो कोई वैल्यू को. सर आपने जो एक बार ज्योमेट्रिकली प्रूफ किया, एक बार फिर एक्सप्लेन कर दीजिए सर. ये वाला? यस सर. भक्का आ जाता है जी, समझ नहीं आता है, ओवर लैपिंग हो जाती है. क्या ओवर लैपिंग हो गया पता नहीं ऐसे कैसे हो गए, सब ओवरलैप हो गया है. एक सेकंड रुको, तो कुछ होगा, चेक करके देखता हूँ, नहीं हो रहा है. चलो छोड़िए, डायग्राम तो है ना. ये प्रूफ क्या करना था, देखिए ये मान लीजिए आपका डोमेन है, ये पॉइंट ए भी है और एल कोई वैल्यू है. इस एल को उसका लिमिट प्रूफ करना है. तो हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, वी जस्ट कंसिडर अ एप्सिलॉन नेबरहुड ऑफ दिस एल. एप्सिलॉन नेबरहुड का मतलब होता है इंटरवल. ठीक, एक इंटरवल लेंगे जो एल को कंटेन करता हो, एप्सिलॉन नेबरहुड ऑफ एल. करेस्पॉन्डिंग टू दिस एप्सिलॉन नेबरहुड वी हैव टू फाइंड अ डेल्टा नेबरहुड ऑफ ए बी. यहाँ डेल्टा नेबरहुड मतलब या तो सर्कल है या फिर स्क्वायर है विद सेंटर ए बी. ठीक है, तो करेस्पॉन्डिंग टू दिस एप्सिलॉन नेबरहुड वी हैव टू फाइंड अ डेल्टा नेबरहुड ऑफ ए बी सच दैट इफ यू टेक एनी पॉइंट इनसाइड दिस डेल्टा नेबरहुड image of that point goes to this epsilon neighborhood. Iske andar mani chahiye. If it is so, then we say that the limit
exist and L is the limit. A simple concept. Yes, sir. Okay, okay sir. अब हम आते हैं एग्जांपल पे. एक एग्जांपल और देता हूं. देखिए जीरो जीरो पे इसकी लिमिट एक्जिस्ट नहीं है, हमको ये प्रूव करना है. तो नॉट एक्जिस्ट हमको पाथ देखना पड़ेगा. अब देखिए यहां पर पाथ क्या ले रहे हैं. सो अब x माइनस वाई ऊपर में x क्यूब प्लस वाई क्यूब है. अगर मैं एक ऐसा पाथ लूं कि ये क्यू वाला टर्म आनी चाहिए ऊपर नीचे, तो m डिपेंडेंट. So just see that if it taking the path, ये तो inspection जाएगा, कोई तरीका नहीं है ना. By inspection you can get x minus m x cube, क्योंकि x cube y cube है. अगर मैं y equal to x minus m x cube करूँगा तो ये x x cancel हो जाएगा. तो only we get m x cube. तो x cube है यहाँ पर, m x cube. And here also we will find our x cube terms. Non x cube वाले zero हो जाएंगे, limit x tends to zero करोगे तो बाकी x cube वाले term बचेंगे. Then finally we will see it depends on m. M pe dependent will be there. Then limit x y tends to 0, 0 this x cube plus y cube by x minus y, this becomes limit x tends to 0. Now you see that this is processed through 0, 0. Remember this. X cube plus x minus m x cube cube I and x is cancel, we get only mx cube. Then what you will get? You will see that this is limit x tends to 0. Okay, x cube you can take outside 1 plus, and from here also 1 minus mx square cube mx cube. Ye x cube or ye x cancel ho jayega. Ab x tends to 0 karo to kya milega limit? What is the limit of this? 2 by m. So path dependent limit. And so limit not exist. ठीक. So we are getting a path dependent limit. So limit exist नहीं होगा. ये simple. अब यहां पर देखिए हमने ये लिया. Clear? Okay. अब कुछ मेन कॉन्सेप्ट पे आते हैं. अलजेब्रा ऑफ लिमिट पे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं. प्लीज गो थ्रू द बुक. मेनी प्रॉब्लम्स एंड एग्जांपल्स आर गिवन. अलजेब्रा ऑफ लिमिट. इफ लिमिट x y tends to a b f x y equal to l1 and limit x y tends to a b g x y is equal to l2. Suppose f and g are two real valued function of two variable, then the first is the limit of f plus minus g will be equal to L1 plus minus L2. And second, the limit of F into G is equal to L1 into L2. And third, the limit of F by G equal to L1 by L2. The condition is L2 should not be equal to G. अगर जीरो नहीं है तो ठीक. तो ये है just simple. Product, division, and addition of the limits. Now we have the repeated limits.
एक कॉन्सेप्ट रिपीटेड लिमिट, इसका यूज हम नॉट एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट के लिए कर सकते हैं. हाउ, व्हाट इज द रिपीटेड लिमिट एट सी? So let f is defined in a neighborhood of ab. ab के आसपास मान लेते हैं फंक्शन डिफाइंड है ना, एंड लिमिट x टेंड्स टू a आफ्टर टेकिंग लिमिट y टेंड्स टू b ऑफ f x y, सपोज दिस इज इक्वल टू l1. ओके, एक्चुअली ये वैल्यू कैसे आएगी, देखिए, इफ यू फाइंड y टेंड्स टू b फर्स्ट एंड देन x टेंड्स टू a, देन y टेंड्स टू b, आफ्टर टेकिंग y टेंड्स टू b, व्हाट यू विल गेट? यू विल गेट अ फंक्शन ऑफ x ओनली एंड देन यू विल फाइंड अ लिमिट l1 से. एंड सिमिलरली इफ यू टेक लिमिट y टेंड्स टू b आफ्टर टेकिंग लिमिट x टेंड्स टू a, जब x टेंड्स टू a करोगे तो y को कांस्टेंट ले लेंगे और फंक्शन ऑफ सिंगल वेरिएबल मानते हैं उसका लिमिट फाइंड करेंगे, ठीक है? देन व्हाट यू विल गेट? लिमिट y टेंड्स टू b एंड दिस विल बी अ फंक्शन ऑफ y ओनली. मान लेते हैं साई y है एंड सपोज वी आर गेटिंग लिमिट l2, देन दिस l1 एंड l2 आर कॉल्ड रिपीटेड लिमिट. फिर ये रिपीटेड लिमिट है, वो क्या लिमिट है? जब लिमिट एक्स वाई टेंड्स टू ए बी एफ एक्स वाई सपोज दिस इक्वल टू एल, देन व्हाट इज दिस? इसको साइमल्टेनियस लिमिट बोल देते हैं. और इस साइमल्टेनियस लिमिट को ही एक्चुअल में लिमिट बोला जाता है. अगर सिंपल लिमिट बोल रहे हैं दैट मीन साइमल्टेनियस लिमिट, अदरवाइज इट इज कॉल्ड the repeated limits are defined by this. Now you can see that. Yes. That means when L1 equals to L2, then that condition will call simultaneous limit. Now in L1 may or may not be equal to L2. If the simultaneous limit exists, in that case L1 is equal to L2. Yes, sir. Yes, sir. If the simultaneous limit exists, simultaneous limit को limit ही बोलते हैं, remember this, है ना? Then L1 is equal to L2 होगा ही होगा. तीसरे L1 equal to L2 है तो हम ये प्रूव नहीं कर पाएंगे, but if L1 is not equal to L2, limit not exist. Simultaneous limit को ही limit, उसी को limit बोलते हैं, limit not exist. इसी से हम प्रूव कर देते हैं कि लिमिट एग्जिस्ट है कि नहीं है. एक बार देख लेते हैं साइमल्टेनियस लिमिट एग्जिस्ट है कि नहीं है. तो भी एक तरीका होता है कि फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट है कि नहीं है किसी पॉइंट पे चेक करने के लिए. फॉर एग्जाम्पल, लेट अस टेक वन एग्जाम्पल. एफ एक्स वाई इक्वल टू एक्स वाई बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. एक एग्जाम्पल मैंने लिया, देखिए. Then limit x tends to 0, limit y tends to 0 of x y by x square plus y square. क्या आएगा बताओ? Zero. Zero आ जाएगा. और अगर मैं limit y tends to 0 after taking limit x tends to 0 करता हूं तो तब भी zero. ये भी जीरो हो जा रहा है. तो यहां पे L1 means L1 equal to L2 हो रही है, ठीक है? But limit x y tends to 0 0 x y by x square plus y square, if you take path y equal to mx, अगर मैं y equal to mx ले लिया हूं तो क्या मिलेगा लिमिट? m by 1 plus m square. m upon 1 plus m square. ठीक है? So, limit depends on path taken. So, this implies limit not exist.
तो इससे हमको क्या कंक्लूजन निकलता है, कंक्लूजन ये है कि इफ एल वन इज इक्वल टू एल टू देन इट इज नॉट नेसेसरी दैट लिमिट एग्जिस्ट. लिमिट एग्जिस्ट है तो एलोन इक्वल टू एल टू होगा, लेकिन एलोन इक्वल टू एल टू है तो डजंट मीन दैट लिमिट. हाँ, नॉट इक्वल टू है तो डेफिनेटली वी कैन से दैट लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट. जैसे एक एग्जांपल देखिए, एग्जांपल टू. सर यस, मतलब सर हम लोग का जब भी L1 equals L2 आ जाए हम लोग को ये नेसेसरी कि हम लोग को कोई फंक्शन ऐसा वहां पे प्रूफ रखना पड़ेगा जिससे हम लोग ये अनप्रूफ करा दें कि वो चीज पार्ट डिपेंडेंट नहीं है, तब हम लोग कंप्लीटली कह सकते हैं कि वो फंक्शन साइमल्टेनियसली एग्जिस्ट करता है दोनों L1 नहीं एग्जिस्ट होने के लिए एप्सिलॉन डेल्टा अप्रोच ही है. एग्जिस्ट करने के लिए केवल एप्सिलॉन डेल्टा, नॉट एग्जिस्ट के लिए ही ये सब प्रपंच है ना, कि साइमल्टेनियस लिमिट फाइंड करो. अगर नॉट इक्वल टू हुआ तो आप लिमिट नॉट एग्जिस्ट बोल सकते हो. कोई पाथ है कि देखिए पाथ डिपेंडेंट लिमिट आया तो लिमिट नॉट एग्जिस्ट बोल सकते हो, लेकिन अगर साइमल्टेनियस लिमिट इक्वल आ गया तो यू कैन नॉट से दैट द लिमिट एग्जिस्ट. यस सर. फॉर एग्जांपल, वन मोर एग्जांपल लेट अस टेक. fxy इज इक्वल टू y माइनस x बाय y प्लस x सपोज इनटू 1 प्लस x बाय 1 प्लस y. ये मैंने लिया. नाउ लेट मी find the simultaneous limit at 0, 0. ठीक है. Limit x tends to 0 after taking limit y tends to 0. क्या मिलेगा? y tends to 0 कर दो तो minus x minus 1. Minus 1 आ जाएगी, है ना? And limit y tends to 0 after taking limit x tends to 0. x tends to 0 करते हैं तो 1 आ गया. तो यह minus 1 is not equal to 1, दोनों equal नहीं है. Then you can definitely say that limit of fxy at 0, 0 not exist. आप यहाँ पे 100% surety के साथ बोल सकते हो कि हाँ exist नहीं है अगर not equal to 1 तो. In fact, taking path, देखिए path dependent limit भी आ जाएगी. y equal to अगर मैं mx ले रहा हूं तो क्या हो जाएगी? The limit xy tends to 0, 0, this fxy, this becomes limit x tends to 0, और y equal to मैंने mx ले लिया, तो क्या हो जाएगी? mx minus x by mx plus x into 1 plus x by 1 plus mx. इक्वल टू क्या आ रहा है? m माइनस वन अपॉन m प्लस वन. देखिए जीरो जीरो करोगे यहाँ ए एक्स कैंसिल हो गया, m माइनस वन बाय m प्लस वन. यस, m माइनस वन अपॉन m प्लस वन. पाथ डिपेंडेंट लिमिट हो गई, लिमिट नॉट एग्जिस्ट. यस सर. ठीक, ये पाथ डिपेंडेंट लिमिट बन गया, सो लिमिट नॉट एग्जिस्ट हो जाएगी. तो इन दिस वे यू कैन प्रूव whether the limit exists or not. Exist के लिए आपको epsilon delta approach ही और कोई दूसरा approach है ही नहीं, और not exist के लिए आप जो है ये technique apply कर सकते हो. जैसे एक example और ले रहा हूँ, देखिए fxy is equal to x sin 1 by y plus y sin 1 by x where x, y is not equal to 0 and 0 if x, y equal to 0. ठीक है, ये मैंने लिया. Find limit so that limit of f x, y at 0, 0 exist. ये हमको प्रूव करना है. ठीक, अब एग्जिस्ट प्रूव करने के लिए वही तरीका ही है, एप्सिलॉन डेल्टा अप्रोच. सो लेट एप्सिलॉन ग्रेटर देन 0 बी गिवन. देन फाइंड द डिफरेंस ऑफ fxy एंड इट्स लिमिट, दैट मींस x sin 1 by y प्लस y sin 1 by x.
एग्जिस्ट एंड इज इक्वल टू जीरो भी प्रूव करना चाहिए, एग्जिस्ट एंड इक्वल टू जीरो, ठीक। तो जीरो को इसका लिमिट हमको प्रूव करना है, माइनस जीरो इज इक्वल टू क्या हो जाएगी, एंड दिस इज लेस देन मॉड एक्स मॉड साइन वन बाय वाई प्लस मॉड वाई मॉड साइन वन बाय एक्स, एंड साइन वन बाय वाई साइन वन बाय एक्स विल बी डेफिनेटली लेस देन वन, सो यू कैन सिंपली राइट इज लेस देन मॉड एक्स प्लस मॉड वाई, एंड मॉड एक्स प्लस मॉड, अब यहाँ पे आप स्क्वायर नेबरहुड कॉन्सेप्ट ले सकते, दिस इज लेस देन डेल्टा प्लस डेल्टा व्हेन इफ एक्स माइनस जीरो लेस देन डेल्टा एंड वाई माइनस जीरो वाई माइनस जीरो लेस देन डेल्टा, दिस इज लेस देन इक्वल टू टू डेल्टा एंड लेस देन एप्सिलॉन इफ डेल्टा इज लेस देन एप्सिलॉन बाय टू, ठीक। कहीं कहीं पे आप इक्वल टू ले लेते हैं विच लेस देन एप्सिलॉन, सॉरी एप्सिलॉन, कहीं कहीं बुक में आपको इक्वल टू मिलेगा, मैंने इक्वल टू करते कोई भी एक वैल्यू मिल गया आपको, लेस देन करते इनफाइनाइट वैल्यू यू कैन फाइंड आउट, ठीक है। अब डेल्टा इक्वल टू एप्सिलॉन बाय टू करते तो भी आ जाएगा, सो दैट मींस गिवन एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो देयर एग्जिस्ट डेल्टा विच इज इक्वल टू एप्सिलॉन बाय टू ग्रेटर देन जीरो such that mod of x minus 0 less than delta y minus 0 less than delta implies that f x y minus 0 is less than epsilon, so limit exists. N is equal to 0, ठीक, वो 0 हो गया, clear। अब यहाँ पे अगर आप साइमल्टेनियस लिमिट को चेक करोगे, इसके लिए देख लीजिए, अभी इसके मैं फिनिश कर रहा हूँ क्लास, इसके बाद साइमल्टेनियस लिमिट देखिए है कि नहीं है, ये बहुत अच्छा एग्जांपल है कि एक ऐसा एग्जांपल है जिसका लिमिट एग्जिस्ट है लेकिन साइमल्टेनियस लिमिट एग्जिस्ट ही नहीं है, द साइमल्टेनियस लिमिट नॉट एग्जिस्ट, व्हाई, लिमिट एक्स टेंड्स टू जीरो लिमिट y tends to 0, x sin 1 by y plus y sin 1 by x exist होगा, और y tends to 0 अगर आप पहले लगाते हो इस पे तो y tends to sin 1 by y does not exist, not exist, yes sir, exist नहीं है, yes sir, and similarly limit y tends to 0 after taking limit x tends to 0, if you find out x sin 1 by y plus y sin 1 by x, so x tends to 0 sin 1 by x doesn't exist, ye exist nahi isliye ye bhi exist nahi, not exist. ab ye mat sochiyega ki humne y tends to 0 karu to fir chahiye jo bhi ho ye to 0 ho hi jayega, acha ki jab x tends to 0 pehle lagayenge na bhai, jab x tends to 0 pehle lagaoge tab y ko constant maan ke chalte hain, tab pehla wala limit hi exist nahi to fir dusre pe jayenge hi nahi, यही लिमिट एग्जिस्ट नहीं है, तो वी डोंट से वी कैन नॉट टेक दिस लिमिट, ये होगा तभी ना ये करेंगे, यही एग्जिस्ट नहीं तो फिर इसको कहां से करोगे, ठीक है। तो साइमल्टेनियस लिमिट नॉट एग्जिस्ट बट सॉरी नॉट साइमल्टेनियस रिपीटेड लिमिट, ठीक है, तो क्यों एग्जिस्ट है देख लीजिए, क्लियर। सो इन दिस वे इफ द लिमिट ऑफ द फंक्शन एग्जिस्ट देन वी कैन नॉट से रिपीटेड लिमिट एग्जिस्ट, इफ द रिपीटेड लिमिट एग्जिस्ट देन वी कैन नॉट से साइमल्टेनियस लिमिट एग्जिस्ट, बट रिपीटेड लिमिट एग्जिस्ट एंड नॉट इक्वल देन वी कैन डेफिनेटली से दैट द साइमल्टेनियस लिमिट और लिमिट ऑफ द फंक्शन डज नॉट एग्जिस्ट एग्जिस्ट। हाँ, ये हो गया, अब मेरा क्लास फिनिश, आपका अटेंडेंस मैं ऐसे ही डाउनलोड कर दे रहा हूँ, मैं वहीं से देख लूंगा, ठीक है, डाउनलोडेड योर अटेंडेंस ना, ये रिपोर्ट अपलोड कर दीजिएगा, हां और कर दूंगा, तो देखो क्या देखते हैं वो अगर अगर मैसेज ठीक हो पाए तो ठीक नहीं तो उसको रख दूंगा। ओके, ये मैं लिख दूंगा।